नमस्ते, रामकृष्ण हरी। महाराष्ट्र से मैं डॉक्टर विलास जगन्नाथ शिंदे आपका सहर्ष स्वागत करता हूँ। खांसी के लिए आप हमें क्या बताइए। खांसी के लिए बहुत लोगों को तो मालूम है, अडुलसा कफ सिरप ज़बरदस्त कार्य करने वाला है। लोग अक्सर जाते हैं मेडिकल में और पूछते हैं कि हमें अडुलसा कफ सिरप दीजिए। तो खांसी के लिए खांसी के 5 प्रकार रहते हैं: वातज कास, पित्तज कास, कफज कास, शतज कास और क्षयज कास। ऐसे 5 प्रकार आयुर्वेद में वर्णित है और इसके लक्षण भी अलग अलग दिखते हैं। और उन लक्षणों के अनुसार यदि हम ट्रीटमेंट करते हैं, मैंने वातज कास की ट्रीटमेंट वेगळी, पित्तज कास की ट्रीटमेंट अलग, कफज कास की ट्रीटमेंट अलग। कभी कभी खांसी यह लक्षण स्वतंत्र दिखता है, कभी कभी साथ में दिखता है। मैंने टीबी बीमारी हो गई, उसके साथ खांसी यह लक्षण दिखता है। ज्वर है, बुखार है, उसके साथ भी खांसी लक्षण दिखता है। मैंने खांसी व्याधि अनुसार उसके लक्षण दिखता है, स्वतंत्र व्याधि भी यह दिखता है। तो खांसी के लिए अडुलसा कफ सिरप यह ज़बरदस्त औषध है। यह औषध, यह दवा, यह घरेलू उपाय किस तरह से तैयार करने का, इसके बारे में आज का ये स्पेशल वीडियो है। ये फेफड़े साफ करने वाला है। इसके सेवन से लंग्स की शुद्धि अच्छी तरह से हो जाएगी। यह उपाय आप अवश्य करते हैं तो ज़बरदस्त इसके रिजल्ट आपको अवश्य मिलते हैं। ये उपाय आप अवश्य कीजिए। हम क्या करेंगे, 10 अडुलसा के पत्ते लाएंगे घर में। जब मैं ये तैयार करूँगा कृति तो आपको अवश्य दिखाऊंगा और उसके बारे में और छोटी छोटी जानकारी अवश्य दूंगा। मैं आज आपके सामने प्रत्यक्ष कृति मुझे कहकर दिखाने वाला हूँ, सुनाने वाला हूँ, तो आप अवश्य सुने। तो 10 पत्ते अडुलसा की लीजिए, एक पात्र लीजिए, उसमें थोड़ा पानी ऐड कीजिए और उसके ऊपर एक कपड़ा बांधिए। ये गैस पर रखे। गांव वाले लोग यदि ये वीडियो सुन रहे हैं तो यह चूल्हे के ऊपर भी कर सकते हैं। और 10 जो पात्र के ऊपर हमने कपड़ा बांधा है, उसके ऊपर हम अडुलसा पत्र, 10 अडुलसा पत्ते उसके ऊपर रखिए। यदि पत्र जीर्ण है तो उसका रस निकलता है, लेकिन हमें पत्र जीर्ण मैंने जूना पत्र मिलता नहीं अडुलसा। तो ये बाद में हम क्या करेंगे, जब पानी उबल जाएगा तो ये अडुलसा पत्र अच्छी तरह से मैंने कूटकर हम उसका रस निकाल सकते हैं। ऐसे हम अडुलसा पत्ते लेकर उसके कूटकर रस निकलता नहीं, लेकिन इस तरह से मैंने पात्र, पानी, उसके ऊपर कपड़ा और वो थोड़ा सा उबालते हैं पानी अच्छी तरह से 5-10 मिनट। तो कूटकर यदि इसका रस निकालते तो ज़बरदस्त इसका रस निकलता है। आप क्या कीजिए, 2 चम्मच अडुलसा पत्र रस, उसका रस और आधा चम्मच शहद मिक्स कीजिए। आधा चम्मच शहद मिक्स कीजिए। हमारा अडुलसा कफ सिरप तैयार हो गया। लोग कहते कि अडुलसा कफ सिरप, उसमें मेरे कंपनी के जो अडुलसा कफ सिरप उसमें तुलसी विलसी कुछ बहुत डाल सकते हैं, लेकिन हम घर में तैयार करने के लिए ये अडुलसा कफ सिरप अवश्य तैयार कर सकते हैं। और इसकी तैयार करने की विधि एकदम सरल सहज है। आप घर में ये तैयार कर सकते हैं। 2 चम्मच अडुलसा रस, आधा चम्मच शहद मिक्स करके यदि हम चटाते तो खांसी कम हो जाती है। यदि खांसी से खून गिर रहा है तो उसमें ये ज़बरदस्त रिजल्ट देने वाला है। टीबी की खांसी यदि बहुत लोगों को रहती है टीबी, तो ये टीबी की खांसी में ये तरह से यदि हम अडुलसा कफ सिरप तैयार करते हैं तो इसके फायदे अगणित हैं। तो आप इस तरह से अवश्य ये तैयार करें। फेफड़े के लिए अभी इस मौसम में फेफड़े सफाई के लिए, लंग्स की सफाई के लिए ये अडुलसा कफ सिरप घर में तैयार करने वाला ये बहुत उपयोगी साबित हो रहा है। तो आप इस तरह से अवश्य तैयार करें। मित्रों, ऐसे नए नए वीडियो हमारे चैनल के माध्यम से हम लोगों को बताते हैं, तो आप इसका अवश्य प्रयोग करें। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मित्रों, मिलते हैं अगले वीडियो तक। तब तक के लिए रामकृष्ण हरी। धन्यवाद। वंदे।